और स्मोक करना पड़ेगा। मॉडल माइक्रो कर ले ब्रो, छोटा किल प्लीज। माइक ऑन है ब्रो। बोल क्यों स्मोक एक स्मोक, हमें आगे पुश करना पड़ेगा। स्मोक मत बनाओ, गाड़ी फटी नहीं है। तो नीड आप हैस क्या नेड़ है, मैं फटा दूं। रिकॉर्डेड है। मैं फटूंगा, मैं फटूंगा। उठा ले, कवर बन गया। Where is Viper? Viper. भगा। अरे मिराडो थोड़ी है। इधर गाड़ी का लियो मेन सीधा मॉडल वो भाई तुम देख। बग्गी निकल रही है देख, जोर से। ये बिग फैन आ रहे थे सामने। अबे ओ भाई थोड़ा रिस्पेक्ट दो बे। कैसे ले लियो आगे से? अबे तो अभी पहले बोल देता। बोलते रिस्पेक्ट दो बे। बोलते भगा तो रुक भाग ऐसे बोलता। एक्चुअली ब्रो इससे तमीज कर लेगा बे। जाएगा तो वहां पे मॉडल कोई और भाई मैं तेरे को कल भी एक बात बोला था, तेरी किस्मत है, तेरे को मालूम है? ऐसा भाई तेरी किस्मत है कि मैं उधर नहीं हूँ, इधर तू है। ओहो यू विश ब्रो ऐसे दो चाटा मुंह पे साला ब्रो घूम जाएगा बॉडी समझा। मुंडी तेरी पीछे हो जाएगी। उधर आके खत्म। इनका बाल है ना ऊपर खींच के भाग जाओ साले। बन जाएगा डायन साले। ये बन के बैठा है चाटे में। एक जो बन लगता है ना दे वो कौन है वो उस मूवी का, कौन था यार? तू बस नाना चल आईटी क्या आईटी मूवी का ही बोल रहा है ना टकला। अरे यार वही ले लेना मेरे से जिसने स्टैंड अप मेरे से M4 लिया था भाई। गाड़ी किधर है? तेरे आगे ही है, जैसे वो ट्रैक्टर खड़ा है ना वहाँ पे। गॉट इट। अब लूटने किधर जाऊँ? लूटा इसको कोई भी जगह। हां ठीक है रहेगा, ठीक है ओके। तो क्या पता कहाँ जाऊँ ब्रो? मैं लूट ले। आई डोंट थिंक गेम में पहुंची होगी। आई डोंट थिंक सो। अबे अच्छा सुनो, सामान लूट नहीं है सिर्फ देर से गाड़ी। अबे ये लूटना मत। मैं आगे वाला जा रहा हूँ, वेयरहाउस वाले कंपाउंड। क्यों यार नहीं माउंटेन में लूटे जा रहा हूं, ठीक है। ये का हां इधर स्कार है, ये इधर नया बंदे तो नहीं आए होंगे मेरे ख्याल से यार, आइडिया नहीं है। तो 4x है मेरे पे। अबे गॉर्डन मिलिट्री बेस क्यों गई है भाई? पता नहीं कुछ ट्राई कर रहे होगे भाई। अबे सुनो क्या कहते हैं इसे, मोटल M24 इधर आके ले ले भाई, बैग में स्पेस नहीं है। हो गया अबे मेरा। तो मैं तेरे को सारन दूंगा ना, तो एमओ 7.62 नहीं चाहिए मुझे। अच्छा तो कुछ और कहने वाला था यार, थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया। फर्स्ट एड में तो हम शॉर्ट में बैठे हैं अभी। चलो अभी चलते, किसी को लेने तो नहीं आना। यार मैं फिर जा रहा हूँ। अबे स्कोप्स उठा लो मेरे से जल्दी पहले आके। पूरे स्किल को दे दियो भाई, तो आसान सकता भी। दो 4x बैग में बहुत जगह खा। 6 दे दूंगा, एक 3 दे दूंगा, एक 3 वापस। जल्दी चलो भाई। अब मैंने कहां ड्रॉप कर दिया सारे मैग बैग यार। चामुन चल अभी मैं सीधा इधर मिलूंगा तुम्हें। ओए उधर देख के गैस भर रहा हूँ। 0 बूस्टर्स। मेरे लेफ्ट से गाड़ी। ओ भाई पूरी अबे ये क्या है बे? रहेगा, बच जा प्लीज, बच जा भाई ये क्या है बे? एक बार भाई डब्बा बताया, बच गया। गया अभी क्या बचाएगा उसको, तो लगता है तो छोड़ गई सब। चलो आ गया भाई कहां हॉस्पिटल कहां गया भाई?
मेरे को देख भाई पूरा कहाँ था तू अबे अब तक हॉस्पिटल देख रहा हूँ मैं। सामान अब तू दूर है। मैं तो पहुंचाऊंगा अभी सीधा निकल रहा हूँ मैं सेफ रात से। तो लेफ्ट में लिख के रखूंगा भाई पर। बूस्टर उठा लिया ना? ले लूंगा। जल्दी अब कहाँ से कैसे किधर जल्दी बताओ। आजा ये कंपाउंड पे बंदे ना सीधा सामान पे चल। जब सही चल। यूज में बताओ क्या करना? रुक के पॉइंट कुछ नहीं बैठे यहीं बैठे आराम से कोई बीटी नहीं है एस अगर खेलेंगे इसको दीवान है लेट्स प्ले फॉर पोजीशन एंड किल्स लास्ट में मिलेगी या मिड में मिलेगी हॉस्पिटल में आ रहा है इस टाइम गाड़ी आई। वही पत्थर पे Enemies ahead. पीछे से गाड़ी नहीं एक और गाड़ी आई। ये गाड़ी में तो एक ही था। गाड़ी देख देखिए उसको मारते हुए साथ में आओ ये गाड़ी के पीछे ही है वो। उसके बंदे ऊपर एंगल बना के रखे होंगे ध्यान से। मॉडल लेटेस्ट पड़े कहां पर ले जा मॉडल जल्दी ले ले रहा हूँ। बहुत मॉडल सारा ड्रॉप 6 हमारा ड्रॉप 6 नहीं है 6 में कहां ये टैक्स गिरा। मॉडल Three गाड़ी गिरा। ले ले स्मोक्स उठा लो स्मोक्स उठा लो। और भाई, take M4 इसका। ले रहा मेरे को। मैं वापस आ गया हूं ये पकड़ना है हमको देख एक पड़ी। Enemies ahead. मेरे पास तू देख ले मेरे वापस भी है 14 गोली चलाया। अनबिलीवेबल मेरे में अभी भी नहीं टूटा। ओए लेफ्ट छोड़ दे राइट में हो ना? नो प्रॉब्लम। और बना के रहो अपने पीछे से ना आ जाए कोई। जब वहां पे वहां से ना पड़ Enemies जाए ahead. दे दिया बे। तो सब प्रेस करो। गाड़ी छोड़ रहे फालतू हेलमेट उड़ा दिया। तेरे बंदे वहां पे भी है आराम से Going in first, as usual. 115 Enemies ahead. अरे भाई बस कर इधर है ये। दे बहुत चाट दे साले चाट दे के फटाफट चाट दे ना कार्नेटेड है ना दे मॉडल लेफ्ट वाले को। दे रहा हूँ। ये साले के चाट है राइट से कवर ठीक है। यहां बंदे हैं मेरे ख्याल से Enemies ahead. मार्क कर। अरे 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 गाड़ी छोड़ के क्यों आया सांगवान? हैं तेरी गाड़ी छोड़ के क्यों आया? तेरी गाड़ी ये है मेरी गाड़ी कौन ब्रो है? अच्छा तो पीछे कौन था? देख भी नहीं रहा था। दे माथे पे दे साले के आ जाएगा यहां बंदे हैं Enemies ahead. ठीक है ब्रो रुक जा। मॉडल वहां से बच के देख वहां से बच के मॉडल Going in first, अरे as यार usual. गोइंग इन पर जा Enemies फर्स्ट ahead. Usual. Enemies ahead. ये देखिए। Enemies ahead. गाड़ी तो अपने। मॉडल दोनों गाड़ी लानी पड़ेगी। Enemies ये लोग ahead. ऑन फुट ना आ जाए बे ये लोग ऑन और फुट गाड़ी? Enemies ahead. कौन पीछे? हां तो एक गाड़ी हां लगा दियो पीछे Going in first, ये अरे, 160 as usual. भाई सामान यार भाई क्या कर रहा है? क्या कर रहा है? भाई Enemies एक गाड़ी ahead. हां लगा दे बीबीटी के बैक क्लियर करने के लिए और एक गाड़ी लगा दे यहां Enemies पे ahead. 59 सेकंड है बे। यहां बग्गी Enemies बंदे बैठे हुए ahead. स्पेस बॉडी के पकड़ ले जा भाई पर Enemies चीज़ है? ahead. इधर ही। Going in first, as usual. भाई ये तो डेड हो गया भाई। राइट से पीटी है भाई। गाड़ी भी फंस गई लग गया भाई। लेफ्ट से पूरा एक्सपोज्ड हूँ। कवर बनाना। कवर गाड़ी अटक गई वही तो बोल रहा हूँ। अब वो तो स्कैम हो गया पत्थर पे अटक गई अब। बग्गी लेके वहां के मॉडल पीछे आ रहे होंगे बंदे दिख रहे हैं मेरे को।
भी ले जा। भाई क्या ही लिट किया भाई दो लौंडों को। कहाँ बता दो नीचे शेल्टर। Enemies ahead. पर होटल किधर? ये रहा बकी आई। ये एनिमी सेट दो बार Enemies किया ahead. होटल। बंदा आ गया मेरे पे। ये रहा ये टैग है वो, Enemies नेट डाला ahead. उसने। नेड आ गया। आजा नेड है। बोल ले नेड में ले जा। भाई पे ले। स्मोक करना होगा, रुक। मॉडल पीछे आ जा। पीछे वाले बीटी दे रहे भाई, उसका एक नॉक कर दिया मैं सिनर्जी का शेल्टर में। सुन गाड़ी लेके निकले आगे हम वाइपर कवर मारने के लिए। ठोकना होगा, ठोक एक बार। अबे वो बीआईडी है, मैं भी उस पे सामने वाले पे ठोक जल्दी। चल हो गया चल आगे। अबे अभी सारी निकल रही है आगे। एक राइट में पेड़ है, उधर लगा दे। ऊपर वाले मार देंगे वेपर। अबे एक्सिट नहीं हुआ अभी। बोला था पीछे वाला मार देगा। Enemies ahead. अच्छा मॉर्टल फाइट नहीं, सीन ही नहीं है। मॉर्टल उठा ले एक को। एक और स्मोक करना पड़ेगा। मॉडल माइक्रो कर ले ब्रो। छोटा जल्दी। किल पीस। माई कौन है ब्रो? बोल क्यों स्मोक एक स्मोक इंस्टेंट स्मोक चाहिए, इंस्टेंट स्मोक। पहले स्मोक रेव बाद में स्मोक पहले। मॉडल को जल्दी हील कर रहा हूं। जल्दी। गाड़ी भी अपनी फटी हुई नहीं है, ध्यान रखना गाड़ी के क्लोज नहीं जाना है। गाड़ी फटी हुई नहीं है, जल रही है। हमें आगे पुश करना पड़ेगा। स्मोक मत बनाओ, गाड़ी फटी नहीं है। नेड आप भैंस के। नेड़ है, मैं फटा दूंगा। एक और नेड है। मैं फटूंगा। उठा ले कवर बन गया। अबे यार ये कैसे मार दिया अबे यार। रैंडम स्प्रेस ब्रो। अबे गाड़ी का कवर है बे। मॉडल जो राइट में पेड़ नीचे में वहां देख, वहां बंदा है। उसको मार। अरे बेटा वो बेटा वाशु बेटा। नहीं पिटा नहीं है, इनसेन का देख बंदा ना। है। अरे आगे हमारे वो एसजी अरे राइट कार की बात कर मॉडल रहा कार हूं। ना छोड़ दे। कार फोड़ दे, कार फोड़ उसकी, कार फोड़। गाड़ी मेरे में से यार M4 उठा ले। साउंड राइट वाले की कार फोड़ दे। पंगा स्मोक कर जल्दी, मेरे डब्बे से स्मोक उठाओ, स्मोक मत बनाओ। अबे एसजी का एक नॉक है और एक राइट में और एक बचा हुआ है। अबे तुम दो हो, एसजी के एसजी को पुश कर एसजी के दो है। पुश कर एसजी का एक नॉक पड़ा है, राइट में एक माफिया बचा, इंसेंट डेड है मॉर्टल। राइट में गाड़ी पे राइट में गाड़ी पे एक बंदा है, सांगवान राइट से। लेट जा, हील कर मॉर्टल। 2v2 है इनका। लेफ्ट से आएगा ओपी। नाइस। जा सांगवान, लेफ्ट में एक ही बंदा है ये सिनर्जी का। राइट में माफिया ने किल चुरा लिया। देख पत्थर पे, पेड़ पे, पत्थर पे मार। राइट में गाड़ी से दूर रहे, गाड़ी फोड़ दे।